अभी कितना लग रहा है 10 में से? अभी तो नहीं हो रहा है। अभी नहीं हो रहा? इस तरफ? इस तरफ नहीं है। ये वाला? ये नहीं है। ये? नहीं। ये? नहीं। ये? ये इधर से तो मैं नहीं हो रहा, इधर से होता है। थोड़ा भी नहीं? कमर से लेके पूरे सिर तक दर्द है। कमर से लेके हाँ, सिर तक? मतलब बैक पेन पूरा ही आ गया। कौन से पैर में दर्द आ रहा है? और इस वाले पैर इस में वाले पूरे पैर में में। दर्द आ रहा है। सर में भी दर्द होता है? हाँ, पीछे का पूरा बैक हो गया। पीछे का बैक होता है, ये वाला सारा हिस्सा ये। हाँ। हाथ में कोई दर्द चलता हुआ? हाथ में तो जैसे मैं काम करती हूँ तो फिर दर्द होता है। काम करने के बाद दर्द होता है। चलने पे दर्द होता है? हाँ, चलने में तो पूरा ही मेरे बैक को दर्द होता है। बैठने में? बैठती हूँ ना मैं, बैठ तो जाती हूँ पर जब उठती हूँ तो मेरे को ऐसे हथेलियाँ लगानी पड़ती है। बैठ के उठने में आसानी नहीं होती, खिंचाव होता है और दर्द होना शुरू हो जाता है। ठीक है, कब से हो रही है तकलीफ आपको ये मुझे 6 महीने लगभग हो गए और 2-3 महीने से बहुत ज़्यादा हो रही है। इसके लिए क्या क्या ट्रीटमेंट लिया आपने अभी तक? मैंने कोई ट्रीटमेंट लिया और जो मैंने सर्जरी की थी मैं उनके पास ही वापस गई। अच्छा, आपने सर्जरी करवा ली पहले इसकी? हाँ, मतलब लगभग 1-1.5 साल हो गया करवाए तो। सर्जरी कराने के बाद कुछ रिलीफ मिला मैडम? हाँ, जैसे कि 2 महीने तो मैं ठीक थी, उसके बाद जैसे मैं काम करने लगती मेरे दर्द होने लग जाता, फिर मैं जैसे 2-3 घंटे रेस्ट करती फिर कोई दर्द नहीं होता, फिर वापस मैं अपना रूटीन संभाल लेती। पर वापस मेरे को अभी 6 महीने से ये हो गया कि मेरा रूटीन ही बिगड़ गया ना, तो मैं काम दर्द आ करती। गया वो? हाँ, जैसे मैं पहले कुछ दिन ठीक रहा लेकिन बाद में वापस दर्द आपको? हाँ। ठीक है मैम, इसका एक अलाइनमेंट करके देखते हैं, अलाइनमेंट करके देखते हैं हमें क्या सुधार मिलता है। इधर छोड़ेंगे यहाँ से बिल्कुल। दर्द इस वाले पैर में आ रहा है? नहीं। इसमें आ रहा है? हाँ। यहाँ से दर्द है? हाँ। L5S1 L4 L5 दोनों वर्टिब्रा पिंच हैं। इधर कोई दर्द होता है? हाँ, ये वाला? जब मैं बैठती हूँ। बैठते हो तो यहाँ दुखता है? हाँ। इस तरफ में यहाँ? हाँ, ये मेरे पूरा ही हो गया। ये दर्द पूरा पैर में यहाँ तक नीचे? हाँ। इस तरफ ऐसे बहता हुआ चले जाता है? हाँ, यहाँ तक दुखता है? यहाँ तक नीचे तक जा रहा है पैर? हाँ। ठीक है, बिल्कुल ढीला छोड़ दीजिए शरीर को। ढीला छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे सांस, ढीला छोड़ देंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, लेंगे, चेकिंग द नेक। गर्दन को अगर मैं देख रहा हूँ आपकी, ये देखिए, ये यहाँ से यहाँ ये दर्द है, ये वाला, ये दर्द ज्यादा है? हाँ। ये वाला इधर? नहीं, ये नहीं, ये वाला है। ये मेरे काफी टाइम से, मतलब 8-9 साल से। ये वाला 8-9 साल से दर्द है? मैं बाइक से भी गिर गई थी। बाइक से भी गिरे? ओके, ये दर्द हो रहा है? और ये क्या, मेरा हाथ भी फ्रैक्चर हो गया था फिर। जी जी जी, ये वाला दर्द है? हाँ। कितना है? 10 में से कितना होगा ये दर्द अभी? ये 10 में से 8 है। 10 में से 8 है? सांस लेंगे, छोड़ेंगे सांस, अभी कितना लग रहा है 10 में से? अभी तो नहीं हो रहा। अभी नहीं हो रहा? इस तरफ? इस तरफ नहीं है। ये वाला? ये नहीं है। ये? नहीं। ये? ये? ये इधर से तो मैं नहीं हो रहा, इधर से होता है। थोड़ा भी नहीं? सांस लेंगे, छोड़ेंगे, इधर छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, एक और,
बिल्कुल ढीला छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, कौन नीचे लाएंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, ढीला छोड़ेंगे, कौन नीचे लेके आएंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे। अब देखो दोनों हाथ ऊपर उठा के, फ्री है, हल्के हो गए। इधर करवट ले लो आप, धीरे धीरे मेरी तरफ, लॉक करेंगे हाथ में, हाथ कस लेंगे। ये दर्द है, हाँ ये वाला इधर नहीं है, ये वाला ज्यादा है। हाँ L5S1 सबसे पहले हम आएंगे सुप्रा, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, ट्रस्टेड, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, पर और सांस लेंगे, छोड़ेंगे, ट्रस्टेड। ये दर्द था, अभी कैसा है? ये हो रहा है? सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, बस आगे आएंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, हाथ खोलो, मेरे हाथ के ऊपर हाथ लॉक करो, मेरी उंगली पे आपकी उंगली लाओ, कस लो, कौनी कसो, कौनी पास लेके चले जाओ, सांस लो, चलो चल के देखो थोड़ा और। प्लम शेल, सुमो स्क्वाट,